अली घर के आंगन में खेल रहा होता है। तभी अचानक आसमान में काले बादल छा जाते हैं। ठंडी हवा चलने लगती है और अली को मिट्टी की खुशबू आने लगती है। बारिश टप टप गिरने लगती है। अली बारिश में हाथ फैलाकर नाचने लगता है। अली घर से साबुन लेकर आता है और बारिश में नहाना शुरू कर देता है। बारिश रुक जाती है। आसमान में इंद्रधनुष निकलता है। अली खुशी से इंद्रधनुष की तरफ देखता है। अली अपनी माँ के हाथ में पकौड़े देखकर खुश हो जाता है।